ओ मेरे भाइयों, इस मिट जाने वाली दुनिया के पीछे अल्लाह को नाराज न करो। इसकी इज्जत भी धोखा है, इसकी शोहरत भी धोखा है, इसकी दौलत भी धोखा है, इसकी हुकूमत भी धोखा है, इसका उरूज भी धोखा है, इसका जवाल भी धोखा है, इसकी इज्जत भी धोखा है, इसकी जिल्लत भी धोखा है, इसका माल भी धोखा है, और इसका फख्र गुर्बत भी धोखा है, इसकी ये जिंदगी भी धोखा है। सब नजरों का फरेब है। हजरत अली का फरमान है, अन्नासु नियाम इज़ा मा तुंतबहु।